क्या आपने कभी ऐसी जंगली रोटी देखी है जिसे पहाड़ों में देवताओं का नाश्ता कहा जाता है? यह है चिलबिल के कोमल पत्ते, जिन्हें गांव के लोग बंदर की रोटी भी कहते हैं। खाने से शरीर हल्का रहता है और पेट की गर्मी शांत होती है। सुबह सुबह भैया जंगल से ताजे पत्ते तोड़ कर लाते हैं। अब इन्हें पहाड़ी झरने के ठंडे पानी से कई बार धोया जाता है ताकि मिट्टी और जंगली धूल पूरी तरह साफ हो जाए। फिर शुरू होता है असली देहाती जादू। बड़े परात में चावल का आटा, थोड़ा नमक, देसी घी और चुटकी भर मीठा सोडा डालकर इन पत्तों के साथ खूब अच्छे से साना जाता है। धीरे धीरे यह साधारण आटा नहीं बल्कि मुलायम खुशबूदार मिश्रण बन जाता है। इधर मेरा छोटा भैया सिलबट्टे पर लाल मिर्च, देसी लहसुन और टमाटर कूटकर ऐसी तीखी चटनी तैयार करता है जिसकी खुशबू आते ही मुंह में पानी भर जाए। अब आटे से छोटे छोटे गोले बनाए जाते हैं, लेकिन इनका आकार बिल्कुल सीपी जैसा रखा जाता है ताकि भाप अंदर तक पहुँचे और हर लड्डू नरम बने। इसके बाद मिट्टी के चूल्हे पर उबलते पानी के ऊपर इन्हें स्टीम होने के लिए रख दिया जाता है। जैसे जैसे भाप उठती है, पूरा आंगन चिलबिल की खुशबू से भर जाता है। तभी बाहर हल्की बारिश शुरू हो जाती है और भीगी मिट्टी की महक माहौल को और खास बना देती है। करीब 15 मिनट बाद ढक्कन खोला जाता है और ये देखिए तैयार हैं पहाड़ों के सबसे अनोखे स्टीम लड्डू। ऊपर से नरम, अंदर से हल्के और इतने स्वादिष्ट कि एक बार खाने के बाद लोग बार बार मांगते हैं। इन्हें तीखी लहसुन चटनी में डुबोकर खाओ तो स्वाद दोगुना हो जाता है। गांव के बुजुर्ग मानते हैं कि बरसात में इसे खाने से घर में सुख शांति